रेवाड़ी हरियाणा को सबसे बड़ो रेलवे जंक्शन है। हरियाणा की पहली ट्रेन भी रेवाड़ी से दिल्ली तक चलाई गई थी। रेलवे का संग्रहालय भी हमारे उरे रेवाड़ी में ही है, जिसमें सबसे पुरानो फेरी क्वीन जैसो भाप को इंजन आज भी खड़ो है। इस पे तो गदर फिल्म की शूटिंग भी हुई है। बने तो रेवाड़ी में रेवड़ी भी है, जमा मीठी मीठी। और मिठाई खानी है तो प्रभात स्वीट की बर्फी खा के देखो। खुशी राम के छोले भटूरे, बाबा भारती के परांठे, रति राम के टोस्ट टिक्की, जय कदे मारा फास्ट फूड खाने जी कर जाए तो कोर्ट रोड पे पिज्जा, बर्गर, चाउमीन, डोसा सब की भी मिले भाई। 35